तो आज हमारे फार्म पे हो गया मुर्गे के 25 दिन। आज 25 दिन हो गए मुकम्मल और अभी तक ठीक ठाक चल रहा है। मोर्टलिटी हो रही है, बाकी ठीक है, नॉर्मली है, कुछ ज़्यादा नहीं है। और अभी रात का टाइम है तो थोड़ा जो है घूम रहे हैं हम लोग, देख रहे हैं सब सेफ तो है ना, क्योंकि ऊपर का सीलिंग वगैरह जो भी है सब हट चुका है अभी मुकम्मल, तो इसलिए देख रहे हैं सबको।